الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله كما هو أهله. الحمد لله من أول الدنيا إلى فنائها، ومن الآخرة إلى بقائها. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. دعاء سلام تھی امام زمان. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن: بسم الله الرحمن الرحيم. الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، الله يحب المحسنين. صلوات على محمد وآل محمد. میں گزارش کروں گا جو افراد ادھر بیٹھے ہیں، اگر سامنے کی طرف آپ لوگ آ جائیں تو ایک ماحول بن سکے محفل کا یا مجلس کا، درود پڑھ دیجیے محمد وآل محمد. حضرات کرام، ادھر مختصر گفتگو کے لیے قرآن کریم کی جس آیت کو سرنامہ کلام کے طور پر پیش کیا، سورہ مبارکہ آل عمران کی ایک معروف ترین آیت، اور آج کی گفتگو خصوصیت کے ساتھ ماہ مبارک رجب کے یہ ایام کے جو آج کے دن سے شروع ہو کر اب انتہا کی طرف جا رہے ہیں، ان ایام کے اندر جو خود موضوعات ہیں یا خود جو معاملات ہیں یا وہ ہستیاں کے جو ان تاریخوں کے ساتھ مربوط ہیں، اس بات کو ذہن میں رکھتے ہوئے کہ یہ وہ مہینہ ہے کہ جس مہینے کے اندر خاص طور پر پروردگار عالم نے کچھ اعمال کے لیے انسان کو شوق دلانے کی کوشش کی ہے، کہ یہی ایام اواخر ایام تھے، اور محمد ابن زکوان جیسے ایک صحابی چھٹے امام کی خدمت میں آتا ہے، اور صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ میں تشریف لانے کے بعد امام سے ایک سوال کرتا ہے کہ مولا، اس ماہ مبارک رجب کے حوالے سے مجھے کوئی خاص نصیحت فرمائیے. اور امام کا ایک سوال، اور وہ سوال یہ ہے کہ یہ بتاؤ کہ اس مہینے کے اندر تم نے کیا روزہ رکھا؟ اور جیسے ہی مولا نے جملہ کہا، محمد ابن زکوان کا جملہ یہ کہ مولا، میں روزہ نہیں رکھ پایا. روایتیں کہتی کہ امام نے سرد آہ کو کھینچا، ٹھنڈی سانس لی اور جملہ کہا کہ تمہیں نہیں معلوم کہ تم سے کیا چیز فوت ہو گئی، تم سے کیا چیز مس ہو گئی. کہ مولا، کیا ممکن ہے کہ ابھی بھی اس ثواب کو حاصل کر پاؤں؟ امام نے کہا، ابھی کچھ ایام باقی ہیں، ایک روزہ رکھو، پروردگار عالم آتش جہنم سے تمہیں دور کر دے گا. دو روزے رکھو، پروردگار عالم قبر کی سختی اور محشر کی اور پولیس رات کی سختی کو تم سے دور کر دے گا. اور اگر تم نے تین روزوں کو رکھ دیا تو پروردگار عالم تم پر بہشت کو واجب کر دے گا. اور پھر روایت کے جملے کے امام نے اس دعا کی دوبارہ تاکید کی جس دعا کے حوالے سے ماہ مبارک رجب کے اندر ہم باقاعدہ طور پر اب ٹرینڈ ہو چکے ہیں. جس خود دعا کا جو متن ہے، جو کانٹینٹ ہے دعا کا، وہ خود ایک بہت بڑا پیغام ہے کہ پروردگار عالم ہمارے لیے کیا ہے، خدا ہمیں کیسے عطا کر رہا ہے، پروردگار سے ہمیں کیا مانگنا چاہیے. کہ امام معصوم نے اس انداز سے اس دعا کو تعلیم دیا جو ہم پڑھتے روزانہ نماز کے بعد، یا من ارجو ہو لکل خیر و آمن سخت ہو عند کل شر. اے وہ کہ جس سے ہمیں امید ہے ہر خیر کے معاملے کے اندر، پروردگار تو بہترین دینے والا ہے، پروردگار تو بہترین عطا کرنے والا ہے.
यामन अर्जुहु लिकुल्ल खैर व आमनु सखतहु इंद कुल्ल शर, ए वो पनाहगाह जो हर मुश्किल में हमारे लिए मुहैया है, जहाँ पर हम जाकर छुप जाया करते हैं। यामन युअतिल कसीरा बिल कलील, ए वो परवरदिगार जो कम के बदले में ज़्यादा दिया करता है, हम उसे कम देते हैं वो हमें ज़्यादा अता किया करता है। जब छठे इमाम से किसी ने सवाल किया, आठवें इमाम से किसी ने आके सवाल किया, आठवें इमाम से आकर किसी ने सवाल किया, मौला ये बताइए हम चाहते हैं कि हम खुदा को कम भेजें और खुदा हमें ज़्यादा अता करे, क्या कोई ऐसा फार्मूला है? हम में से हर एक चाहता है दो रकत नमाज पढ़ें और महल जो है वो नमाज शब वाले मिल जाएँ, दो रकत मुस्तहब नमाज पढ़ें और परवरदिगार आलम अता इतनी करें कि जो वाजिब नमाज पढ़ने वालों से ज़्यादा अता हो। तो आठवें इमाम से किसी ने आके सवाल किया, मौला कोई ऐसा वजीफ़ा बताइए कि हम कम दे खुदा को और खुदा हमें बहुत नवाज दे। इमाम ने कहा हो सकता है, लेकिन इसके लिए एक आदत करनी पड़ेगी, अगर तुम उसके आदी हो जाओ तो परवरदिगार आलम की तरफ से ये मामला सेटल्ड हो जाएगा। कहा मौला क्या होगा? इमाम ने फरमाया तुम उसके दिए हुए कलील रिस्क पर राज़ी हो जाओ, वो तुम्हारी कलील इबादत पर राज़ी हो जाएगा। तुम उसके दिए हुए कलील रिस्क पर राज़ी हो जाओ, वो तुम्हारी कलील इबादत पर राज़ी हो जाएगा। ना तुम उसके कलील रिस्क पे कनाअत करने वाले हो तो फिर खुदा से ही एक्सपेक्ट क्यों करते हो कि वो तुमसे कम इबादत पर राज़ी होगा, अगरचे कि उसे तुम्हारी इबादत की ज़रूरत नहीं है। लेकिन अगर चाहते हो कि काने हो जाओ तो तुम उसके कलील रिस्क पे राज़ी हो जाओ, तो वह खुदा तुम्हारी कलील इबादत पर राज़ी हो जाएगा। लेकिन ख़ुद ये दुआ क्या पैगाम दे रही है कि परवरदिगार आलम इंसान के कलील अमल के बदले में भी इतना अता किया करता है जो इंसान की औकात से ज़्यादा हुआ करता है। याम युअतिल कसीरा बिल कलील, ए वो जो कम के बदले में ज़्यादा दिया करता है। याम युअति मन सअला, याम युअति मन लम यसअल हो व मन लम यारिफ हो, ए वो के जो उसे अता करता है जो मांगता है, ए वो जो उसे भी अता करता है जो ना मांगता है ना सवाल करता है ना उसको जानता है। दुनिया में कितने ऐसे अफराद हैं जो तौहीद परस्त नहीं, एक मतलब दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक और मतलब दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद। दुनिया में कितने ऐसे अफराद हैं जो तौहीद परस्त हैं ना खुदा को जानते हैं, लेकिन हम देखते हैं कि परवरदिगार आलम ने उनको इतना नवाजा हुआ है कि सेटल ने खुद दुआ के जुमले ही या मयौति मल्लम यसअल हो व मल्लम यारिफ हो, परवरदिगार को उन्हें भी अता करता है जो तुझसे ना मांगते हैं ना तुझे पहचानते हैं। फिर हम अपने मांगने की बात करते हैं, परवरदिगार आतिनी बिमसअलती या जमी अखैर दुनिया व खैर आखिरत, क्या मांगो खुदा से? परवरदिगार दुनिया और आखिरत का खैर अता फरमा, दुनिया और आखिरत की नेकी अता फरमा। वसिफ अन्नी बिमसअलती या परवरदिगार दूर कर दे, किस चीज़ से दूर कर दे? दुनिया और आखिरत के शर से दूर कर दे, हर वो इम्तहान जो तूने रोज़ क़यामत के भी लिखा है परवरदिगार उससे भी हमें दूर फरमा। ए वो के जो जितना अता करता है उसके खजाने कुदरत में कमी नहीं होती। फ़इन्नहु गैरु मनकूस मा आतई, परवरदिगार तेरे खजाने कुदरत में कमी नहीं होती। परवरदिगार तू हमें क्या दे? आतिश जहन्नुम से निजात अता फरमा। तो ये वो महीना है कि जिस महीने के अंदर परवरदिगार आलम ने ख़ास तरीके से मोमिनीन को ट्रेन किया है कि खुदा की बारगाह में आओ और आतिश जहन्नुम से आज़ादी लेकर जाओ। अब ये जो अय्याम शुरू हुए हैं बिल्कुल अवाखिर अय्याम के, जिसमें इमाम ने बाकायदा तौर पर दुआ की तालीम दी, जिसमें इमाम ने बाकायदा तौर पर रोज़े के बारे में इंसान को आमादा किया, और इसमें एक वो रोज़ा है कि जिसके बारे में खुद इमाम अली नकी अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुरूद पढ़िए मोहम्मद वाले इरशाद फरमाते हुए नज़र आते हैं कि माह मुबारक रजब का ये रोज़ा ख़ास अहमियत का हामिल है, जो 27 रजब का रोज़ा है, मबअस का रोज़ा, जो इंशाअल्लाह अगले हफ्ते के अंदर आप रखेंगे। मबअस यौम मबअस का रोज़ा, जिसको हम शब मेराज के उन्मान से मनाते हैं, 27 रजब का दिन के पैगंबर मबूस पर रिसालत हुए, फरमाया ये साल के चार रोज़ों में से इंपॉर्टेंट तरीन रोज़ा है। गदीर का रोज़ा इंपॉर्टेंट है नीमा शाबान के हवाले से, 17 रबी अव्वल के अतबार से, और यौम मबअस, और एक रवायत की बुनियाद पर यौम दहवल अस 25 ज़िलक़ादा का रोज़ा। लेकिन शब मबअस और यौम मबअस की ख़ास ताकीद कि इन अय्याम को फरामोश न किया जाए, कि परवरदिगार आलम ने अपनी हुज्जत को मुकम्मल किया, अम्बिया के अंदर अपने नबी को भेजा और उस नबी को बाकायदा तौर पर पैगाम पहुंचाने वाला, नबूवतों को मुकम्मल करने वाला, विलायत का ऐलान करने वाला, तो ये वो दिन है कि जो ख़ास अहमियत का दिन है। इसी तरीके से मोहसिनान इस्लाम के अंदर 26 रजब का दिन, हज़रत अबू तालिब का दिन, कि वो शख्सियत के जिसने इस्लाम की खिदमत की वो इस दुनिया से रुख्सत हुई। ख़ुद ये एक मौजू क
कि हम हज़रत अबू तालिब की ज़ात अक़दस को अपनी ज़िंदगी के अंदर कहाँ देखते हैं। हज़रत अबू तालिब की ज़िंदगी के अहम तरीन पैगाम जब तुम देखो कि कोई हक़ की तबलीग कर रहा है, हक का प्रचार कर रहा है, तुम्हारी कैपेसिटी के अंदर है, तुम जाओ उसकी मदद करो, अगरचे के लोग तुम्हारे मुखालिफ हों। पैगंबर इस्लाम की ज़िंदगी का अहम तरीन पैगाम क्या है कि जब तबलीग दीन के लिए निकले हैं, लोग मुसलसल पैगंबर को टीज़ कर रहे हैं, लेकिन एक शख्सियत है जो पैगंबर इस्लाम के साथ खड़ी हुई है और वो है हज़रत अबू तालिब की ज़ात, मोहसिन इस्लाम। एक मस्तूर है जो साथ में खड़ी हुई है। तारीख ने रिवायतों में लिखा है कि तीन तरह के अफराद थे जो पैगंबर के साथ उस वक्त भी खाने काबा के हरम में आकर नमाजें पढ़ रहे होते थे कि जब सब के सब पैगंबर के इंकारी थे। रवायत के रावी ने कोट किया कि मैंने देखा कि मोहम्मद आते थे खाने काबा के हरम में, खड़े होते थे और एक नए अंदाज से इबादत को अंजाम देते थे। मैं देखता था पीछे तीन लोग खड़े हुए हैं, एक अबू तालिब खड़े हुए हैं, अबू तालिब के साथ अबू तालिब का बेटा खड़ा हुआ है और अबू तालिब के बेटे के पीछे एक मस्तूर थी खदीजा ताहिरा जो खड़ी हुई थी और इबादत को साथ में अंजाम दे रही थी। और जब हमने सवाल किया कि क्या कर रहे हो, तो कहा हम वो इबादत कर रहे हैं जो मोहम्मद इबादत कर रहा है, जैसे मोहम्मद इबादत कर रहे हैं वैसे हम इबादत कर रहे हैं। ये मोहसिनान इस्लाम है जिनका इस्लाम पर एहसान है और परवरदिगार आलम का फार्मूला यही है, हल जज़ा उल एहसान इल्लल एहसान, एहसान का बदला एहसान हुआ करता है। परवरदिगार तूने किस अंदाज से ऐसा एहसान को उतारा, तब बेटा अबू तालिब का होगा, बेटी खतीजा की होगी, इनकी नस्ल में इमामत और हिदायत के चिराग रख दूंगा, जिसको भी हिदायत चाहिए वो दर अबू तालिब पर आएगा, दर खतीजा पर आएगा। एक मतलब दुरूद पड़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। और उसी हिदायत का एक मिनारा, उसी हिदायत के रास्ते का एक रास्ता सातवें इमाम की ज़ात के अंदर हमारे सामने मौजूद है। कुरान करीम की जिस आयत को आपकी समातों की नज़र की है, मारूफ तरीन आयत है, आइम्मे ताहिरीन में से हर एक इमाम मासूम इस आयत का मिज़दाक़ है हमारे एतबार से। और वो आयत क्या है कि वो इमाम हैं कि जो अल्लज़ीन युन्फ़िकूना फ़िस्सर्रा वज़्ज़र्रा वल्काज़िमीन अल्ग़ैज़ वल्आफ़ीन अन्निन्नास वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन, कि वो के जो राह खुदा के अंदर इन्फ़ाक़ करते हैं। बड़ा दुरूद पड़ी मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। एक और नोट दूर पड़ी मोहम्मद, कि खुदा की बारगाह में इन्फाक करते हैं, खुदा की बारगाह में खर्च इस अंदाज से करते हैं कि छुपा कर भी देते हैं, दिखा कर भी देते हैं, हर कैफियत में खुदा की बारगाह में खर्च करने वाले हैं। वलाफ़ीन अनन्नास लोगों से अफो दरगुजर से काम लेते हैं। अल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, परवरदिगार एहसान करने वालों को दोस्त रखता है। सातवें इमाम की ज़ात अक़दस इमाम मूसी काज़िम, नाम मूसा है और लकब काज़िम है, गुस्से को पी जाने वाले, कि रवायत का जुमला है। इमाम मासूम से किसी ने सवाल किया, इमाम ने फरमाया कि जो शख्स अपने गुस्से पर, आज का दौर हमारा दौर के जिसमें इंसान फ्रस्ट्रेशन के अंदर है, डिप्रेशन के अंदर है, एंग्जाइटी के अंदर है, बात बात पर इंसान को गुस्सा आ जाता है, न जाने क्या क्या कह जाता है। इमाम मासूम का जुमला, जब इमाम से इस लकब के हवाले से सवाल हुआ, इमाम ने एक तो जुमला कहा कि जो शख्स अपने गुस्से पर काबू रखता है, रोज़े क़यामत परवरदिगार आलम के गैज़ो गज़ब से महफूज रहेगा। और फिर एक जुमला इशारत फरमाया कि याद रखो, जो दुनिया के अंदर अपने गुस्से पर काबू कर लिया करता है, अपने गुस्से को पी जाया करता है, वो रोज़े क़यामत खुदा की नज़र रहमत के अंदर आ जाया करता है, कि परवरदिगार आलम का गज़ब उसके ऊपर नहीं होगा। और ख़ुद ये जो नाम मूसा है, इसके अंदर पैगाम है। दो तरह के किरदार गुजरे हैं तारीख के अंदर, मूसा और हारून। सातवें इमाम का नाम मूसा है, लकब काज़िम है, इमाम के कातिल का नाम है हारून रशीद। वो हारून रशीद जो बनू अब्बास का खलीफा है, वो हारून रशीद को जिसको हमारे पाकिस्तान की किताबें द वाइस कैलिफ के नाम से याद करती हैं कि बहुत ही अच्छा खलीफा था। तारीख के अंदर ये चीज़ें तो आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगी, था कुछ, दिखाया जाता रहा कुछ, किरदार कुछ, और उस किरदार को वाज़े किसी और अंदाज से किया गया। तो मूसा और हारून, इमाम के कातिल का नाम है हारून, इमाम का नाम है मूसा। तारीख में एक और मूसा और हारून गुजरे हैं, हज़रत मूसा पैगंबर, और उनके खलीफा का और उनके वज़ीर का नाम है हारून, के जिसके बारे में ख़ुद उन्होंने दुआ की थी, परवरदिगार मेरे लिए एक ऐसा वज़ीर करार दे जो मेरे लिए बाइस मसर्रत हो, परवरदिगार मेरे लिए मेरे भाई हारून को मेरा वसी करार दे।
जो मेरा वज़ीर होगा, जो मेरा वसी होगा। अगरचे कि यह अलग बात है कि हज़रत मूसा की ज़िंदगी के अंदर ही हज़रत हारून दुनिया से रुसत हो गए, और फिर हज़रत हारून के जो वसी बने उनका नाम था तारीख़ के अंदर यूशा बिन नून। अगर दुआ मशलूल आपके जहनों के अंदर महफूज हो तो बाकायदा तौर पर हज़रत यूशा बिन नून के मौजज़े का तस्करा दुआ मशलूल के अंदर वाज़ है। वरदा अली यूशा बिन नून अशम सबाद गुरूबा, कि परवरदगार आलम ने हज़रत मूसा के इस वसी के लिए बाकायदा तौर पर सूरज को पलटाया था। ये मौजज़ा था यूशा बिन नून का। तो तारीख़ में दो मूसा गुजरे, दो हारून गुजरे हैं, एक मूसा और हारून ईमान के ज़माने के, और एक मूसा उस ज़माने का जो पैगम्बर मूसा के दौर का था। और दोनों के किरदार के अंदर वाज़ तरीन फ़र्क है। यानी परवरदिगार बतलाना क्या चाहता है कि कभी भी नामों के धोखे के अंदर नहीं आना, किरदार को देखते रहना। एक ज़माने के अंदर एक मूसा बिल्कुल मुख्तलिफ होगा, दूसरा मूसा बिल्कुल मुख्तलिफ होगा। वो मूसा नबी के जिसको परवरदिगार आलम ने नबूवत से मुनव्वर किया है, नबूवत और हिदायत का चिराग बनाया है, उसकी कैफियत, उसकी ज़ात, उसकी सिफात निस्बतन डिफरेंट है। कि कुरान कहता है सूरह मुबारक बकरा गालिबन वरजअ मूसा इला क़ौमिही ही गज़बान आसिफा, कि मूसा अपनी कौम की तरफ इस अंदाज से पलटे कि इंतहाई गज़बनाक थे। मूसा को हे तूर पर गए, परवरदिगार आलम की बारगाह में ठहरे 40 रात, परवरदिगार आलम ने रोक दिया, और जब 40 रातों के बाद वापस अपनी कौम के अंदर पलटे, देखा कि कौम बिल्कुल मुख्तलिफ हो चुकी है, ना खुदा को मानने वाली है, एक गोसाले की परस्तिश कर रही है। मूसा की कैफियत ये थी कि बर्दाश्त नहीं हो रहा था। फ़राज अमूसा इला कौम ही, अपनी कौम की तरफ इस आलम में पलटे, गज़बान उन आसिफा, के इंतहाई गज़बनाक के अंदर थे, इंतहाई शर्मिंदा थे, गज़बनाक थे। हज़रत हारून से कहा कि क्या किया तुमने, मेरे बाद मेरी कौम का ख्याल नहीं रखा। एक मूसा ये हैं जो इंतहाई गज़बनाक है, इंतहाई गुस्से के आलम में है। तारीख में हज़रत मूसा की स्टोरीज तो आपने सुनी है। एक मकाम से निकले हैं, एक तमाचा मारा है, एक शख्स मर गया, बाकायदा तौर पर कौम के लोग इंतकाम के ऊपर उतारे, ये सारी की सारी तारीखी बातें। लेकिन जब सातवें इमाम की बात आई तो कहा ये वो मूसा है जो कादम है, जो गुस्से को पी जाने वाला है। यानी नाम एक ही है, एक मूसा गज़ब की अलामत है, एक मूसा गुस्से को पी जाने की अलामत है, हिल्म बुर्दबारी का पैकर है। यानी खुदा बताना चाहता है कि इन किरदारों को देखना, कभी भी नाम के धोखे के अंदर नहीं आना, देखना कि किरदार मुआफ़िकत रखता है या नहीं रखता। इसी तरीके से एक हारून इसी नबी का वज़ीर है और एक हारून कातिल मूसी काज़िम है। तो ख्याल रहे कि हर दौर में मूसा और हारून एक जैसे नहीं है कि दोस्त होंगे, वज़ीर होंगे। एक दौर ऐसा आएगा कि जिसमें एक वो हारून होगा जो खुद इमाम का कातिल भी होगा। अब ये जो सातवें इमाम की ज़ात अक़दस है, सातवें इमाम की ज़ात से मैं कौन सी ऐसी चीज़ अपनी ज़िंदगी के अंदर लेकर आऊँ कि मेरी ज़ात बेहतर हो सके। सातवें इमाम हैं जो बंदगी का मतलब सिखा रहे हैं। बहुत ही मारूफ वाक़िया है, फ़कत एक तस्करा करते हुए गुजर जाऊँ कि इमाम शहर बगदाद के अंदर हैं और शहर बगदाद के अंदर इमाम तशरीफ़ लाते हैं और इमाम एक घर के बाहर से गुज़र रहे हैं, बारहा आपने सुना हुआ है, और घर से गुज़रते हुए इमाम को मौसीकी की आवाज़ आती है। आले मोहम्मद मौसीकी के मामले के अंदर बे इंतहा मोहतात हुआ करते थे कि वो चीज़ है जो ख़ुद आले मोहम्मद की पसंदीदा नहीं है। को जाइए कि इसको मनकबतों के अंदर, को जाइए कि इसको बाकी चीज़ों के अंदर किसी न किसी अंदाज से दाखिल करके आले मोहम्मद की मीरास के तौर पर पेश किया जाए। एक घर से मौसीकी की आवाज़ आ रही है, इमाम घर के पास से गुजरे हैं, इमाम को आवाज़ आई है, इमाम ने दरवाज़े पर दखल बांध दिया है। जब दरवाजे पे दस्तक दी है, एक कनीज़ ने दरवाज़ा खोला है, और जब कनीज़ ने दरवाज़ा खोला है, इमाम ने सवाल किया कि इसका मालिक कौन है, आया ग़ुलाम है या आज़ाद है। और कनीज़ ने बाकायदा तौर पर फ़ख्रिया तौर पर कहा कि मेरा मालिक आज़ाद है, मेरा मालिक आज़ाद है। इमाम ने कहा आज़ाद है तभी ऐसा कर रहा है, अगर ग़ुलाम होता तो कभी ऐसा ना करता। आज़ाद है तभी ऐसा कर रहा है, ग़ुलाम होता तो कभी भी ऐसा नहीं करता। इमाम ने जुमला कहा और आगे बढ़ गए। कनीज़ ने दरवाजे को बंद किया, घर के अंदर दाखिल हुई, मालिक ने सवाल किया कि क्या सबब है, कौन था और क्या कह रहा था। तो ये एक शख्स था, आकर कह रहा था मालिक आज़ाद है या ग़ुलाम, मैंने तो बाकायदा तौर पर कह दिया कि आप आज़ाद हैं। तो उसने क्या कहा, उसने कहा कि आज़ाद है तभी ऐसा कर रहा है, अगर ग़ुलाम होता तो ऐसा ना करता। एक लम्हे का जुमला इंसान की ज़िंदगी को तब्दील कर दिया करता है। दरवाजे को खोला है, दौड़ता हुआ भागा है और इमाम के कदमों में जाकर गिरा है। मौला मुझे समझ में नहीं आता था, लेकिन आपके जुमले की तासीर ये थी कि समझ में आ गया। एक आम सा जुमला इंसान की हिदायत कर जाया करता है, मौला मुझे पता चल गया, अगर मैं आज़ाद हूँ तभी ऐसा कर रहा हूँ, अगर खुदा की गुलामी में होता तो कभी ऐसा ना कर रहा होता, खुदा की गुलामी में होता तो कभी भी ऐसा न कर रहा होता। मौला मुझे मालूम चल गया कि मेरी गलती कहाँ पर है। नंगे पैर दौड़ता हुआ गया, बुशर हाफ़ी नाम पड़ गया,
लोग अपनी दुआओं को कबूल करवाने के लिए बुशर के पास आया करते थे, बुशर दुआ किया करते थे, दुआएं कबूल हो जाया करती थी। बुशर का एहतराम ये था कि नंगे पैर जब तक जिंदा रहे चले, कभी नालेन नहीं पहनी, कि जिस तरह दौड़ कर इमाम की खिदमत में आया हूँ, जैसे हिदायत पाई है ऐसे ही इस दुनिया से जाऊँगा। और साथ में इमाम का दूसरा पैगाम कि जो इमाम ने अपने असहाब के ज़रिए से पहुँचाने की कोशिश की, और वो पैगाम क्या है, एक बहुत ही मारूफ नाम हमारे जहनों के अंदर महफूज है जब भी सातवें इमाम की सीरत का तस्करा आता है, और वो तस्करा है अली बिन यक्तीन का। सातवें इमाम के असहाब में से हैं, अली बिन यक्तीन इमाम के ख़ास असहाब में से हैं। इमाम ने बाकायदा तौर पर हारून रशीद के दरबार में इन्हें तायीद की थी कि अगर अपॉइंटमेंट मिल रही है तो वर्क करो, काम करो। अली बिन यक्तीन मौला के पास आते थे कई बार, मौला ने बचाया। अली बिन यक्तीन अभी वज़ू ऐसे करना है, अली बिन यक्तीन ने वज़ू का तरीका तब्दील कर दिया। बाद में मौला ने बताया अली बिन यक्तीन वज़ू वैसे ही करना है जैसे शरीयत ने बताया है, अली बिन यक्तीन ने वज़ू का तरीका तब्दील कर दिया। कई ऐसे लम्हात आए कि जब चेक किया गया वज़ू कैसे कर रहे हैं, वो उस अंदाज से वज़ू कर रहे थे जो हमारा तरीका ही नहीं था, बच गए। कई बार खुलाते मौला के लिए लेकर आए, बहुत सारे तोहफे मौला के लिए लेकर आए, मौला ने वो तोहफे यूज़ नहीं किए और तोहफे वापस भिजवा दिए। जब मौला ने वापस भिजवाया, अली बिन यक्तीन परेशान कि मौला ने तोहफे को कबूल नहीं किया, लेकिन जब तोहफे वापस आए हैं पता चला रात को हारून रशीद ने घर के अंदर भेजा है कि देखो ये तोहफे ऐसा तो नहीं किसी को दे दिए, घर में तोहफे पड़े हुए, इमाम ने बचा लिए। और ये वो अली बिन यक्तीन हैं कि जिसके बारे में तारीख ने लिखा है कि इमाम रोज़े अरफा मैदान अरफात में मौजूद हैं। एक शख्स के जो बगदाद से आया हुआ है, इमाम से मुलाकात के लिए आता है मैदान अरफात, अरफा का मैदान, इमाम की खिदमत में आकर हाजिर होता है, इमाम से मुलाकात करता है, और जब इमाम से मुलाकात करके वापस जा रहा होता है, इमाम एक मरतबा सवाल करते हैं कि अगर बगदाद शहर में जाने वाले हो अली बिन यक्तीन से मुलाकात करो, तो अली बिन यक्तीन को ये जुमला कहना कि तुम्हारे मौला ने तुम्हें रोज़े अरफा की दुआओं में फरामोश नहीं किया, तुम्हारे लिए दुआ की है। वो शख्सियत कि जो अली बिन यक्तीन जैसी शख्सियत है, और इमाम का जुमला ये है कि रोज़े अरफा की दुआओं के अंदर मैंने अली बिन यक्तीन को छोड़ा नहीं, मैं अली बिन यक्तीन को याद रखे हुए हूँ। क्या सबब है अली बिन यक्तीन इस मर्तबे पर पहुँचे कि इमाम कहने के रोज़े अरफा की दुआओं के अंदर इमाम याद करे। हम जाते हैं मैदान अरफा के अंदर, हम लोगों को याद करते हैं, उस बंदे की क्या मारिफत होगी, उस बंदे का क्या कमाल होगा, क्या कैलिबर होगा कि जिसको इमाम रोज़े अरफा याद करे। और इमाम का जुमला क्या है कि अली बिन यक्तीन कौन है। जब किसी ने सवाल किया मौला क्या सबब है, इमाम ने फरमाया मैंने अली बिन यक्तीन से गुफ्तगू की और मैंने अली बिन यक्तीन से कुछ जुमले कहे। और वो जुमले क्या थे, इमाम ने फरमाया तुम एक काम की जिम्मेदारी ले लो, मैं तीन चीज़ों की ज़मानत ले लेता हूँ। तुम्हें एक काम करना है, मैं तीन बातों की ज़मानत लेता हूँ, तुम एक बात की ज़मानत लो। मौला वो क्या चीज़ है कि जिसकी मैं ज़मानत लूँ, और वो क्या चीज़ है कि जिसकी आप ज़मानत लेंगे। इमाम ने कहा तुम एक बात की ज़िम्मेदारी ले लो, तुम्हारा मौला तीन चीज़ों की ज़िम्मेदारी लेगा। क्या वो क्या चीज़ है जिसकी मैं ज़िम्मेदारी लूँ, क्या जब भी कोई बंदे मोमिन, कोई गमगीन, कोई परेशान हाल, कोई सवाल करने वाला तुम्हारे पास आए, पहली बात कि उससे एहतराम से पेश आना और तुम्हारे बिसात में हो तो उसकी ज़रूरत को पूरा कर देना। एक बात की ज़िम्मेदारी ली, कोई तुम्हारे पास मांगने के लिए आए, सवाल करने के लिए आए, एहतराम से पेश आना, धुतकारना नहीं, और जितना बिसात में हो उसकी ज़रूरत को पूरी कर देना। क्या अगर मौला मैं ऐसा करूं तो क्या होगा, क्या अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारा इमाम तुम्हारी तीन चीज़ों की ज़िम्मेदारी ले रहा है। क्या पहली चीज़ क्या है, क्या पहली चीज़ ये कि तुम पर तलवार और शमशीर असर नहीं करेगी, अगर तुम पर कोई हमला आवर होगा हिफाजत की ज़िम्मेदारी तुम्हारे मौला की है। दूसरी चीज़ फरमाया कभी भी तुम कैदखाने के अंदर उम्र कैद के अंदर नहीं जाओगे, तुम्हारी मौत तुम्हारे घर के अंदर होगी, कैदखाने के अंदर नहीं होगी। क्या तीसरी चीज़ का परवरदिगार तुम्हारे घर में फ़क्र व फाका नहीं रखेगा, तुम ना अहलों के सामने कभी हाथ नहीं फैलाओगे। ये कितनी बड़ी दुआ है कि इंसान घर के अंदर फ़क्र व फाके की एहतियाज में ना आए, इंसान ना अहल के सामने हाथ नहीं फैलाए। इंसान के लिए सबसे ज़्यादा शर्मिंदगी की ये बात है कि किसी ऐसे के सामने हाथ फैलाए जो बाज़र्फ ना हो, जो कमज़र्फ हो। अमीरुल मोमिनीन का जुमला परवरदिगार तूने हर एक के रिस्क को किसी न किसी के साथ जोड़ा हुआ है, परवरदिगार तेरी बारगाह में इल्तिजा ये है कि हमारा रिस्क किसी ऐसे शख्स के साथ लिख दे जो तेरा पसंदीदा हो, मखलूक के अंदर जालिम व जाबिर ना हो। खुदा तूने रिस्क तो सबका लिखा हुआ है,
किसी न किसी के वसीले से लिखा हुआ है, हमारा रिस्क किसी ऐसे के ज़रिए देना कि जो तेरी बारगाह के अंदर पसंदीदा तरीन हो। ये सातवें इमाम की ज़िंदगी का पैगाम है, एक अली बिन यकीन के ज़रिए से और इसी अंदाज से दीगर जो मौला की तालीमात हैं। अब मौला की ज़िंदगी से क्या पैगाम लिया जाए, वो बाबुल हवाइज के जिसकी बारगाह में अपनी हाजतों को लेकर जाते हैं। इमाम का जुमला है कि अपनी ज़िंदगी के अंदर अपने औकातकार को मुरतब कर लो, ये 24 घंटे तुम्हारे ऐसे नहीं हैं कि ज़ाया होने चाहिए, कुछ खुदा के लिए मुअय्यन करो, साअतुल मुनाजात, कुछ घंटे खुदा से मुनाजात के लिए रखो कि जिसमें तुम खुदा से बात करो, साअतुन लिल माश, एक मखसूस हिस्सा तुम अपने कारोबार और कमाने के लिए रखो जिसमें तुम हलाल रोज़ी के लिए एफर्ट करने की कोशिश करो, और फिर फरमाया एक हिस्सा अपने घर वालों के लिए रखो और एक हिस्सा उन जायज़ लज्जतों और उन दोस्तों के लिए रखो कि जो तुम्हारे साथ मुखलिस हों, तुम्हारे पीठ पीछे भी तुम्हारे इखलास की बात करें, तुम्हारे सामने भी तुम्हारी इस्लाह की कोशिश करें, और ऐसी हलाल लज्जतों के लिए अपने वक्त को मुअय्यन करो कि जिसके ज़रिए से तुम इबादतों के लिए और माश के लिए ताकत को जमा करो कि जब राह खुदा में तुम्हें जाना पड़े, तुम खुदा की बारगाह में खड़े हो तो तुम्हारे पास ताकत हो कि बेहतरीन अंदाज से इबादत कर सको। ये वो पैगाम है जो इमाम का पैगाम है। इसी तरीके से इमाम का ये जुमला जो तारीख ने लिखा है कि याद रखो, बदतरीन है वो इंसान दो चो चेहरों वाला है, दो चेहरों वाला, जिसके चेहरे दो हों, तुम्हारे सामने हो तो उसका किरदार मुख्तलिफ हो, तुम्हारे पीछे हो तो उसका किरदार मुख्तलिफ हो, अपने जाहिर और बातिन को एक जैसा करने की कोशिश करो कि जब तुम किसी के सामने खड़े हुए हो तो तुम्हारी कैफियत वही होनी चाहिए कि तुम उसके पीछे खड़े हो वैसे ही हो। दो चेहरे वाले ना बनो, दो ज़बानों वाले ना बनो। फरमाया बदतरीन है वो शख्स कि जो इंसान के सामने हो तो उसकी तारीफ़ करे और जब वो चला जाए तो उसके पीछे उसकी गीबतें करे। अपना किरदार इस अंदाज से बनाने की कोशिश करनी है, और ये वो इमाम है कि जिस इमाम के लिए तारीख़ ने जुमला लिखा है कि इस इमाम ने वो मुश्किल तरीन दौर देखा है छठे इमाम के दौर के बाद कि जिसमें अहले सुन्नत के चारों इमाम मौजूद थे। चार फ़िक़हें हैं जो अहले सुन्नत की हैं, मालिकी हैं, शाफ़ी हैं, हनफ़ी हैं, हम्बली हैं, अहमद बिन हम्बल हो या इमाम आज़म अबू हनीफा हो या इसी अंदाज से इमाम मालिकी हो या इमाम शाफ़ी हो, ये चारों अदवार इमाम के दौर के अंदर गुजरे हैं और हर एक इमाम से किसी न किसी अंदाज से राबते के अंदर हैं, लेकिन एक फ़र्क है, वो कहते हैं हमने फ़लाँ से सुना है, हमने फ़लाँ से सुना है, इमाम कहते हैं हमने अपने बाबा से सुना है, उन्होंने अपने बाबा से सुना है, यहाँ तक कि पैगंबर तक सिलसिला पहुँचता है। दोनों के अंदर फ़र्क है। कि इमाम इस अंदाज से गुफ्तगू कर रहे हैं कि इमाम बाकायदा तौर पर के हमने उन अपने बाबा से सुना है, वो इमाम के जिसके बारे में जुमला तारीख ने लिखा है कि जब कोई शख्स इमाम की खिदमत में आया और इमाम से आकर कोई इल्मी सवाल किया, इमाम ने जवाब दिया, मौला से सवाल करता रहा, इमाम जवाब देते रहे, तो एक मरतबा कहा कि मौला मैं सवाल करता हूँ, आप जवाब देते हैं और बार बार जवाब दे देते हैं। इमाम ने कहा कि तुमने इमामत के मरतबे को समझा क्या है, इमामत वो समंदर है कि जो कभी खाली नहीं हुआ करता, इमामत वो समंदर है जो कभी खाली नहीं हुआ करता। फरमाया लोग जो कायनात में रहते हैं उनके इल्म की मिसाल आले मोहम्मद के इल्म के मुकाबले में ऐसी है कि जैसे परिंदे की चोश में आने वाला एक घूंट पानी जो समंदर से वो लिया करता है, समंदर आले मोहम्मद का इल्म है, लोगों का इल्म उस एक कतरे के मानंद है जो समंदर से चोश में लिया जाता है। तो ये इमामत की मंजिल है कि सातवें इमाम वो दौर के जो मुश्किल तरीन दौर है और उसमें इमाम ने जो इम्तिहान दिया है वो कैद का इम्तिहान दिया है। कैद खाने के अंदर रवायतों के जुमले हैं कि मौला को कई बार कैद खाने में ले जाया गया है, और इमाम की कैफियत ये है कि इमाम कैद खाने के अंदर जाते हैं, इबादत परवरदिगार को अंजाम देते हैं, हर वो दरबान के जो इमाम के कैद खाने पर मामूर है, इमाम के किरदार की वजह से अपने किरदार को तब्दील कर लिया करता है। रवायतों के जुमले हैं कि इमाम को जब गिरफ़्तार करके मदीने से लाया गया और जब मदीने से लेकर जाया गया तो रिवायत कहती है बसरा के अंदर इमाम को गिरफ़्तार करके रखा गया,
बाज़ रवायत के अंदर याहिया इब्ने बरमा की, बाज़ रवायत के अंदर फजल इब्ने याहिया, बाज़ रवायत के अंदर ईसा, कैदखाने के अंदर रखा है और एक मुद्दत तक इमाम को रखा है। और जब कैदखाने के दरबार ने महसूस किया कि हमने तो उसको कैद करके रखा है जिसके दिन और रात का मामूल ये है कि सुबह से जो इबादत शुरू होती है रात तक चलती रहती है, रात से जो इबादत शुरू होती है सुबह तक चलती रहती है, इसको इबादत खुदा के अलावा और ज़िक्र खुदा के अलावा किसी चीज़ के अंदर हमने पाया ही नहीं है, इसको नुकसान किस वजह से पहुँचाए। जब हारून तक ये पैगाम पहुँचा कि ये किरदार तब्दील हो रहा है, एक मरतबा बसरा से बगदाद बुलाया, बसरा के बगदाद बुलाने के बाद जब जिस कैदखाने के अंदर रखा गया उसी में भी यही कैफियत। और ये वो दरबान है कि जिसने इमाम को देखा कि तंग कैदखाना है, इसने एक और कैदखाने की कोशिश की, बड़ा कैदखाना इमाम के लिए अरेंज किए। और जब इमाम के लिए बड़ा कैदखाना अरेंज किया, इमाम को वहाँ पर जब ले जाया गया, इमाम ने दूसरे दिन जुमला कहा, ए फजल मुझे इस कैदखाने से निकालो, पुराने कैदखाने में डाल दो। मौला आपकी सहूलत के लिए किया है, मौला आपके लिए एहतमाम किया है कि आपको तकलीफ़ ना हो, आपको परेशानी ना हो। और इमाम का जुमला ये है, वो छोटा तंग व तारीख कैदखाना मेरे लिए बेहतर था इस कैदखाने से, इसमें मुझे मौसीकी की आवाज़ आती है, आलात खुमाश की आवाज़ आती है, मुझे अच्छा नहीं लगता। और फिर वो कैदखाना है जो सिंधी बिन शाहिक का कैदखाना है, वो मलून तरीन शख्स के जिसने इमाम को मुख्तलिफ अज़ियतें दी हैं। रिवायतें कहती हैं ऐसा कैदखाना है कि जिसमें इमाम अपने कदमों को फैला कर नहीं बैठ सकते, इमाम सही तरीके से खड़े नहीं हो सकते। रावी कहता है कि जब मैं इमाम से मुलाकात के लिए गया, इमाम की शहादत से कुछ अय्याम के पहले, मैंने देखा कि जब मैंने गुजारिश की सिंधी में शायक मुझे इमाम से मुलाकात करनी है, मैंने जब कहा, उसने दरवाज़े को खोला, मैंने दरवाज़े को खोला, मुझे मेरा इमाम नज़र ना आया। और जब मेरा इमाम नज़र ना आया, मैंने कहा कि मेरा इमाम कहाँ पर है, कहीं ये जो चादर पड़ी हुई है ना, का ऐसा महसूस होता था कि एक बाँस की लकड़ी के ऊपर कोई चादर पड़ी हुई है, मेरा इमाम इतना लहीफ़ और लागर हो चुका था। इमाम को जहर दिया गया है, इससे पहले इमाम को मुख्तलिफ़ कैफियतों से मारने की कोशिश की गई। रवायतें कहती हैं, अल्लामा नकर ने भी इन जुमलों को तहरीर किया, रवायतें कहती हैं कि कुछ हबशी ग़ुलाम बाकायदा तौर पर हबश से बुलाए गए, जिनका कोई ताल्लुक दीन इस्लाम से नहीं था, उनको बुलाकर रोज़ व शब शराब पिलाई जाती थी, शराब के नशे के अंदर उनके हाथों के अंदर बड़े बड़े लकड़ी के टुकड़े दिए जाते थे और दरख्तों की छाल को उनके सामने रखा जाता था और कहा जाता था कि इसे मारो, इसे तोड़ो। शराब के नशे के अंदर धत होकर जब वो हमला करते थे, छोटे छोटे टुकड़ों के अंदर दरख्तों की छाल को पलट दिया करते थे, यहाँ तक कि शराब पिलाकर हाथों में खंजर देकर इमाम के कैदखाने में उतारा गया है और कहा गया है कि जो भी तुम्हें नज़र आए उसे मानना है। ये अफराद दाखिल हुए हैं और जब दाखिल हुए हैं, इमाम के वजूद अकदस से जैसे ही चादर हटी है, इन्होंने एक मरतबा कदमों को पीछे पलटाया है और बाहर आए हैं। जब सवाल किया कि क्या सबब है, क्यों तुमने मारा नहीं जिस काम के लिए तुम्हें भेजा गया था, और इनका जुमला ये था, हम कैसे इसे मारते, जब हम हबश में जंगलों के अंदर होते थे हमें कोई कुछ खिलाने वाला नहीं होता था, हमें परेशानी से निकालने वाला यही होता था जो हमें परेशानी से निकाल दिया करता था, वो इमाम वक्त। और रिवायतें कहती हैं कि इस अंदाज़ से इमाम को अज़ियत दी गई कि खाने के अंदर जहर दिया गया, इस तारीख जिंदान के अंदर इमाम इस दुनिया से रुख्सत हो रहे हैं। रवायत के जुमले तारीख ने लिखे हैं कि जब इमाम दुनिया से रुख्सत हुए हैं, सिंधी बिन शाहिक को पैगाम दिया गया है कि रात की तारीकी के अंदर जनाजा उठाओ, और रात की तारीकी में जनाजा उठाने के बाद पुल बगदाद पर हमालों मज़दूरों के साथ जाकर फेंक दो, मज़दूरों के साथ जनाजे को फेंक दो। 183 सन हिजरी का ये वाकया है, इस्लाम को आए हुए तकरीबन 180 साल हो चुके हैं। इस्लाम का फार्मूला ये है कि जब कोई शख्स इस दुनिया से रुख्सत हो जाए, मुसलमान हो, आलम मुसाफिरत के अंदर इस दुनिया से रुख्सत हो, तो हाकिम की जिम्मेदारी होती है कफन भी पहनाएं, दफन भी करें, कब्रिस्तान में लेकर भी जाए। लेकिन ये 180 साल के बाद मुसलमानों का अहवाल है कि ख़ानदान रसालत के एक टुकड़े को इस अंदाज से मज़दूरों के ज़रिए पुल बगदाद पर फेंकवाया है कि जानवर इसे रोनते हुए चले जाएंगे। जब पुल बगदाद पर जनाजा गिरा है, रवायतें कहती है यहाँ जो जानवर आ रहे थे वो रुक गए, वहाँ जो जानवर आ रहे थे वो रुक गए, एक इज्तिहाम हो गया। लोगों ने करीब जाकर देखा तो देखा एक जनाजा है जो पुल बगदाद पर पड़ा हुआ है। इस जनाजे की कैफियत ये है कि इस जनाजे के हाथों में हथकड़ियाँ हैं, गले में खारदार तोक हैं, पाँव में बेड़ियाँ हैं,
और इन बेड़ियों को काटने वाला भी कोई नहीं है। एक मर्तबा शोर उठा, राजियों का इमाम मारा गया, राजियों का इमाम मारा गया। वो जो छुपाना चाहते थे कि इमाम की शहादत की खबर न फैले, पूरा शहर बगदाद जमा हुआ, इमाम के जनाजे को कायम किया गया है। आठवें इमाम ने बेइजाज़त इमामत इमाम के जनाजे को गुस्ल कफन दिया है, इमाम के जनाजे की नमाज पढ़ी है, यहाँ तक कि इमाम को मकाबिर कुरैश के अंदर काजमैन शहर के अंदर दफन किया गया है। मैं हाथ जोड़ के अर्ज करूँगा, ए इमाम मूस काजम, आपकी गुरबत अपनी जगह पर, आप यकीनन शहादत के दर्जे पर फायज हुए, आपने यकीनन मुसीबतों को देखा, आपने जहर दगा से शहादत पाई। ए मौला, आपकी मुसीबत अपने मकाम पर, लेकिन हायर आपका जद हुसैन जो करबला के मैदान में 3 दिन का भूखा मारा गया, मौला आपको दफना तो दिया गया, लेकिन हायर सैयद सज्जाद का बाबा करबला के मैदान में 3 दिन तक बेगोरो कफन पड़ा रहा, लोग आते थे देखते थे। आला मोहम्मद रहा, हमारे इस कलील तवसल को अपनी बारगाह में शरफ कबूलियत अता फरमा। ए मेरे परवरदिगार, हम सब की गुनाह कबीरा और सगीरा की मफ़रत फरमा। परवरदिगार, हमारे मरहूमिन की गुनाह कबीरा और सगीरा की मफ़रत फरमा। परवरदिगार, हम नाक़िस हैं, हमारी इबादतें नाक़िस हैं, तू कामिल है, तेरी कुदरत कामिल है, अपनी कुदरत कामिला से हमारी इबादत नाक़िसों को अपनी बारगाह में शरफ कबूलियत अता फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, तेरी बारगाह में इल्तिजा करते हैं। परवरदिगार, जो जो कैदोबंद की सहूलतों में मुब्तला है, परवरदिगार उन तमाम अफराद को जल्द अज जल्द रिहाई का परवाना इनायत फरमा। ऐ मेरे परवरदिगार, तेरी बारगाह में इल्तिजा करते हैं। मुसाइब आले मोहम्मद का इंतकाम देने के लिए अपनी आखिरी हुज्जत इमाम आसिफ़ुज़्ज़मा के ज़ुहूर के अंदर ताजील फरमा, हमें उनके अवान अंसार में शुमार फरमा। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, व तुब अलैना बिहक़ मुहम्मदिन व अहले बैतिही अत्तय्यिबीन अत्ताहिरीन। सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व आले मुहम्मद।